भाई साहब मंगल सिंह का घर किधर है? अरे भाई साहब गुटखा थूक के बोलिए ना। हाँ पैसा दे देंगे। भाई साहब मालूम नहीं, मैं तो यहाँ पे नया हूँ, दोस्त का इंतजार कर रहा हूँ, मालूम नहीं अपने को, किसी और से पूछ लीजिए। अरे भाई साहब शहर मार रहे हो, पहले पैसा दे के जाओ यार। भाई 5 रुपया? अबे भाई रजनीगंधा, वो भी तुलसी के साथ में 25 रुपया दो बे। अरे भाई साहब खुला नहीं है। अरे भाई साहब खुला नहीं है तो फोन पे कर दीजिए, फोन पे कर दीजिए लो।